भैया हो हाँ जे आज तो कमे काल छ ने हाँ त आज ती तोरो आर भोजी रूम मस्ती दोसरे निकरा आवाज आबै साला ये केना जानी दे दिन तो की होलो। अच्छा कोई बात नहीं है कहाँ कुछ अच्छा ये सब छोड़ो है आवाज अस्ती हो आवाज हम क्या बदला कौन आवाज हो आवाज अरे बहुत जल्दी 2-3 महीना टाइम छे कोई बात नहीं है 2-3 महीना टाइम छे हाँ बहुत जल्दी होता आर सुन ना हाँ आर कोकरो बोललो ना ना केकरो ना बोललो साला मुंह तो दाबले छली ये केना जानी जाई की होलो ना मुड़ी घुरा के बोले छो ना कुछ ना एटी आबो छु भोजिल गस्ती तुरंते हाँ आवा ना बुझे छिए कान आड़ी हमू डेली सुने छी हमरा यहाँ सिखायल चले